जी हाँ, नमस्कार भाई-बहनों। मैं आपका चहेता सौरभ कुमार उर्फ मोनू आज यहाँ ले आए हैं आपको मछोड़ की रंगीन वादी में। जी हाँ, भाइयों-बहनों देखिए क्या है ये मदमस्त नज़ारा जहाँ पे आपको आने का दिल करेगा बार-बार। जी हाँ, ये है मछोड़ का प्यारा नज़ारा। जी हाँ, धूप के बाद कि दोस्त मौसम खुलने के बाद का ये है नज़ारा। और वो देखिए हाँ प्यारा है सा है हमारा मंदिर हमारा। जी हाँ, मैं चहेता आपका सौरभ कुमार मोनू आप सभी के बीच भाई बहनों और साथ ही देखिए दिलकश नज़ारा जहाँ पे हमारा मन लगेगा दोबारा।